हेलो गाइस, वेलकम टू डे 17 अब सपनों की लड़ाई। आज की ऑफिस में 11 बजे की, तो मैं रेडियो के निकल गया। रास्ते में हनुमान जी को बोला गुड मॉर्निंग। फिर ली मैंने मेट्रो लेने के बाद ऑफिस पहुंचा, किया मैंने पंच इन, फिर मैंने किया ब्रेकफास्ट। उसके बाद किया मैंने काम, फिर कर लिया मैंने पंच आउट करके मैं पहुंच गया मेट्रो स्टेशन। और आज मेट्रो काफी खाली खाली थी और मैं 10 रुपये बचाने के लिए थोड़ा दूर पैदल चला। फिर उसके बाद घर पे आके खा लिया मैंने खाना खाने के बाद बैठ गया मैं मैच देखने, और इंडिया को जीतते हुए काफ़ी खुशी मिली। उसके बाद मैं बर्तन धोने आ गया। फिर मैंने सारे बर्तन धोए और फिर उसके बाद मैंने सोचा आटा गूँथ लेता हूँ, क्योंकि कल मेरे 8 बजे की शिफ्ट है तो ब्रेकफास्ट बनाना होगा। और 12 बजे एडिटिंग कर रहा हूँ, फिर सो जाऊँगा।